चल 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 चल। नो, एक न्यू फोन आ रहा है F सीरीज का। इसके अंदर है वो फोन। दिखाओ ना। मैं नहीं दिखाऊंगा। पीयूसी प्लीज। ओके ओके ओके, दिखा देता हूँ भाई। बॉक्स देखो ऑरेंज कलर का है, इसका मतलब समझे दया? नहीं समझे तो दिखाता हूँ भाई। ये देखो, इसको देख के तो मन में बेटा मन में लड्डू फूटा। ये सैमसंग गैलेक्सी F55 5G न्यू वीगन लेदर में। डिजाइन देखो भाई, बहुत बढ़िया प्रीमियम लग रहा है। एक सेकंड, इसका कैमरा डेको गोल्डन कलर का है, जो साइड फ्रेम है ये भी गोल्डन कलर का है। भाई देखने में क्या जबरदस्त लग रहा है ये फोन। एक्साइटेड हो भाई इस फोन को टेस्ट करने के लिए। क्या आप एक्साइटेड हो सैमसंग के इस न्यू फोन के लिए? लाइक करके बताओ एंड कमेंट में जरूर बताना आपको कलर कैसा लगा।